भाई यू तो विक्की कोशल और कैट्रीना कैफ की शादी को लेकर हर जगह चर्चा हो रही है हर कोई यहाँ पर शादी के बधाई दे रहा है तो किसी को इंतजार है कि भाई कैट्रीना और विक्की फानिली मुंबई तो लॉट आए है अपनी हनिमून से लेकिन अब ये कपल आखिर अपनी वेडिंग रेशेप्चन कब देगा और क्या इस वेडिंग रेशेप्चन में खान परिवार बने का हिस्सा या फिर इस बार भी कैट्रीना नहीं देगी खान परिवार को इंविडेशन? सवाल तो कई सारे है लेकिन आपको बता दे कि कैटरीना कैफ और विकी कोशल की शादी के बाद अभी भी सेलिब्रिटीज लगातार दे रहे हैं परिवार वालों को उनकी शादी की बधाई बता दे कि अब सामने आए हैं बालीवुट के दिगज अभी नेता यानि की अमिता बच्चन जिनोंने दी है विकी कोशल के पिता यानि की शाम कोशल को विकी और कैटरीना की शादी की बधाई जी हाँ शोशल मीडिया के जरी उन्होंने शादी की बधाई दी और साथ ही यहाँ पर क्या कुछ कहा विकी कोशल के पिता शाम कोशल से विकी और कैट्रीना को लेकर देखी ये रिपोर्ट बॉलिवुट के मेगा स्टार अमिता बच्चन यू तो अपनी अपकमिंग फिल्म को लेकर काफी चर्चा बटो रहे हैं और ये बात भी आप जानते हैं कि अमिता बच्चन शोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहते हैं ऐसे में अमिता बच्चन ने हाल ही मेएक फोटो शेयर की दारसल इस फोटो में नजर आ रहे हैं विकी कोशल के पिता और एक्शन डिरेक्टर शाम कोशल जिसमें हाथ मिलाती नजर आ रहे हैं आमिता बच्चन बदा दे कि अमिता बच्चन ने इस फोटो को शेर करते हुए कैप्शन में लिखा सेट पर एक्शन डारेक्टर शाम कोशल विकी कोशल के पिता के साथ कई सालों से काम कर रहा हूं बहुत ही विनम्र और प्यारे इंसान हैं बदाईयां ही बदाईयां इस पर विकी कोशल ने कमेंट करते हुए लिखा साथ में दिल और हाँ चुरने वाले एमोजी भी बनाए उनके फैंस को ये फोटो काफी जादा पसंद आए अमिता बच्चन के अपकमिंग फिल्म ब्रहमास्ट को लेकर फैंस नहीं काफी जादा बर्स बना हुआ है सवे को इंतसार है कि आखरी फिल्म कब रिलेज होगी निक्स नाइन लाइफ की रिपो तो देख आपने कि किस सरीके से अमिता बच्चन जी ने भी यहां पर शाम कोशल जी को बधाई दी है विकी कोशल और केट्रीना कैफ की शादी को लेकर और यहां पर लगातार लगा है जमावडा सेलिब्रिटेस का बधाई देते हुए केट्रीना कैफ और विकी कोशल की शादी को लेकर लेकिन अभी तक सल्मान खार और खान परिवार के तरफ से कोई रियक्शन नहीं आया है के ट्रीना कैफ की शादी को लेकर या फिर उन्हें बधाई देते हुए आज के लिए सिर्फ इतना ही तब तक लिए मुझे दीजी इसाज़त गुडबाई